हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। आज दिवाली है और दिवाली की शुरुआत हम गंगा जी के स्नान से करेंगे। तो सब लोग तैयार हो चुके हैं निकलने के लिए। ये बदमाश कंपनी जाएगी कार से और हम लोग जाएंगे स्कूटी से। हाँ, ये मज़ा लेते हुए जाएंगे। नहीं पहले अरे वहाँ शूज़ की जरूरत नहीं है, वहाँ पूरा रेत रेत होगा ना। चलो भैया गया नानी के घर। कहाँ नानी के घर गया? दिवाली है, आप सबको दिवाली मुबारक। विश देम हैप्पी दिवाली। दिवाली से स्टे सेफ। सेफ्टी से पटाखे नहीं काल सेफ्टी से। हाँ। इसे बोलो मत ना होते। बोलो हैप्पी दिवाली। हैप्पी दिवाली। इसलिए बोलो ओपन मत बनाओ। बोलो हैप्पी दिवाली। हैप्पी दिवाली। कौन? हैप्पी दिवाली। दादी भी बोली थी। दादी हाँ, ना अरे मेरी माँ माता जी हैप्पी दिवाली बोल दो। हैप्पी दिवाली बेटा जी। हैप्पी दिवाली सभी को हमारी तरफ से, हमारे पूरे परिवार की तरफ से, हमारी यूट्यूब फैमिली के लिए। हमारे लाइटिंग वर्क ऊपर का छूट गया है, लगाना है कल शाम को। बगल में मेरा ससुराल है, 3-4 घर छोड़ के, तो वहाँ की लाइटिंग का वर्क कर रहा था तो अपना छूट गया। हैप्पी दिवाली। मैं और वाइफ जा रहे हैं स्कूटी से, और वाइफ गाड़ी में बैठने से उल्टी होती है। नहीं तो जगह तो बहुत है भाई, 4 लोग गाड़ी में नहीं आते क्या उसमें? बाय बाय। ये जो देख रहे हैं वॉल पे टाइल्स लगी है, वो हमारा ससुराल है और ये हमारा घर है। वो हमारा घर है। ये रीना का मायके है। माइका है। यहीं से लिया था लाइट। पानी बड़ा है इसमें। कहाँ पानी पड़ा है? पहुंच गए हैं गंगा किनारे। देखिए ना, अच्छा नोजी बंद है और आइसक्रीम खाओगे हैं? आइसक्रीम खिलाओ जल्दी। चलेंगे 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 चलेंगे। अभी
कितना है क्या चीज़? हाँ तो ठीक है, 60 रुपये में एक आदमी का। हाँ तो ठीक है ना, क्या निकाल दो जूता चप्पल। तो एक साथ बैठाएगा ना वो। तो करे ना, कहाँ जा रही है? संगम बीच में वहाँ ले आएगा। यहाँ पर कीचड़ काचड़ हो। चलो चलो ठीक है ठीक है ठीक है। हाँ नाव से जाते हैं। तो नाव से जा रहे हैं हम संगम में, क्योंकि संगम यहाँ है तो, बट जो संगम मेन प्लेस है वो आगे है। तो अपने स्लीपर जूता नाव से चल रहे हैं हम लोग। तो दे देना पैसा, क्या हुआ? गंगा जल भरने के लिए डब्बा। दे दो ना पैसा यार। ऊपर करो। क्या कह रहे हो भाई?
लो दोनों लोग नहाओ। और आगे रहिए, लगे ना, देखिए आराम से लगा के जितना सर्द लगे ऊपर भी देखते जाओ। लो दूध गिरा दे भैया, हाथ जोड़ी से विचार हो बाल बच्चे के नाम से। चंदनमतम पावनाश्रम आपदाहतम लक्ष्मी वशेष। हमारा कश्यप गोत्र है, शिवांश शिवांश नाम है। नाम लो अपना। अपना नाम? कश्यप गोत्र। तो सबका स्नान हो गया यहाँ पे गंगा जी के बीच संगम में हम लोग गए थे, जहाँ पे गंगा जमुना सरस्वती का संगम था, जो मैंने आपको दिखाया है उसमें। तो ये है प्रयागराज में बड़े हनुमान जी का मंदिर गंगा किनारे। और पहले हनुमान जी ऐसे हैं जो लेटे हुए हैं। जब भी यहाँ बाढ़ आती है तो गंगा जी जरूर इनको स्पर्श करती हैं, उसके बाद पानी वापस। तो ये चमत्कारी मंदिर है, कभी प्रयागराज में आते हैं तो ज़रूर आइएगा यहाँ पे। एंट्री हो रही है लेटे हुए हनुमान जी के पास। हनुमान जी को देखिए आप, ऐसे लेटे हुए थे। हाँ पापा जी। होप आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा होगा। दिवाली के दिन हम गंगा स्नान में गए और गंगा स्नान से हमने अपने दिन की शुरुआत की। दूसरा ब्लॉग मेरा आएगा दिवाली का, जो इवनिंग का होगा। तो आज के 2 ब्लॉग रहेंगे, ये फर्स्ट है, इसके बाद सेकंड आएगा। प्लीज़ देखिएगा ज़रूर। स्टे सेफ, पटाखों से दूर रहें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।